वीडियो में बात करने वाला है एयरपोर्ट्स के नो साउंड प्रॉब्लम के बारे में। इस एयरपोर्ट में प्रॉब्लम यह है कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। एयरपोर्ट्स वर्किंग सही से कर रहे हैं पर साउंड नहीं आ रही है। तो हमने इसको ऑलरेडी खोल के रखा हुआ है, तो हम इसको स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल इसका स्पीकर चेक करेंगे, क्या स्पीकर वगैरह ठीक है या नहीं। तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल मल्टीमीटर में इसका स्पीकर चेक करेंगे, स्पीकर में कंटिन्यूटी आ रही है या नहीं। तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल वो चेक करेंगे। स्पीकर को चेक करने के लिए हम इसमें से शोल्डर को निकाल लेंगे, वायर को। तो ये रहा हमारा मल्टीमीटर। मल्टीमीटर को बजर पर सेट करेंगे। स्पीकर इसका चेक करेंगे, स्पीकर ठीक है नहीं। तो स्पीकर बिल्कुल ठीक है, बीप की साउंड आ रही है। तो स्पीकर तो इसका बिल्कुल ठीक है, स्पीकर ठीक है, फिर भी साउंड नहीं आ रही। तो क्या प्रॉब्लम होगी वो आगे चेक करेंगे हम। बहुत सारे रीज़न्स हो सकते हैं इसमें, बहुत अलग अलग आईसी का प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर कोई ट्रैक वगैरह मिसिंग हो गया होगा एयरपोर्ट्स में से। तो हम इसको निकालेंगे और इसकी फॉल्ट को चेक करेंगे। तो ये रहा हमारा एयरपोर्ट्स। तो हम इसको निकालेंगे नीचे से। तो आप देख सकते कुछ ऐसा है। हम इसका पूरा का पूरा जो मदरबोर्ड है एयरपोर्ट्स का वो निकाल लेंगे। इसके कंपोनेंट मिस ना हो जाए तो इसको हम अलग जगह पर रखेंगे, क्योंकि बहुत छोटे छोटे कंपोनेंट्स आपको थोड़े बड़े दिख रहे होंगे, बिकॉज माइक्रोस्कोप में ऐसा ही दिखता है। तो हम इसके कंपोनेंट्स को बाहर निकालते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल। तो बहुत ही यहाँ से पुश करेंगे, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। ये थोड़ी यूनिक प्रॉब्लम थी, तो मैंने सोचा एक वीडियो ही बनाया जाए और आपको भी थोड़ा बहुत नॉलेज मिल जाएगा इससे। और मेरे को भी नहीं पता ये ठीक हो पाएगा या नहीं। तो कुछ इस तरह से मदरबोर्ड देखने को मिलता है। इसके स्पीकर को साइड पर रख देंगे। तो कुछ इतना छोटा सा मदरबोर्ड है, आप देख सकते हैं। इसके जो स्पीकर्स के वायर है आप देख सकते हैं कौन से है। जो वाइट वाला है वो इसके स्पीकर के वायर्स है, और स्पीकर के वायर सीधे के सीधे इसकी आईसी में जाता है। ठीक है, कोई और कैपेसिटर्स वगैरह देखने को नहीं मिलता है। तो मैंने वीडियो में थोड़ा सा फोकस डाल दिया है, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का कुछ ट्रैक है। ये दोनों वायर्स हैं और दोनों के दोनों वायर्स आप देख सकते हैं। जो ट्रैक जा रहे हैं वो सीधे के सीधे इस आईसी में जा रहा है। तो प्रॉब्लम सिंपल है, आईसी में प्रॉब्लम है या फिर कुछ और। मेरे को तो लगता है इसकी आईसी में ही प्रॉब्लम है, बिकॉज इसके वायर्स तो बिल्कुल ठीक है, इसके ट्रैक भी बिल्कुल ठीक है, सर्किट भी बिल्कुल ठीक है। तो मैं भी इसकी आईसी ही ख़राब है। अब आईसी दूसरी मिलना तो नामुमकिन है। तो अब इसकी आईसी को रिप्लेस करेंगे तभी हमारा काम आगे बढ़ेगा। आईसी मार्केट में अवेलेबल नहीं है, या फिर कोई और एयरपोर्ट्स में निकालेंगे तो वो वर्क नहीं करेगी। तो ये एयरपोर्ट्स अब फेंकना ही पड़ेगा, कि इसका कोई सोल्यूशन ही नहीं है। तो दोस्तों ऐसा भी होता है कि कुछ चीज़ें रिपेयर की नहीं जा सकती, बिकॉज़ रिपेयर तो की जा सकती है पर जो कंपोनेंट होता है वो अवेलेबल नहीं होता। इसी वजह से वो चीज़ रिपेयर नहीं हो सकती। तो आई होप वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर आपके पास भी ऐसा सेम एयरपोर्ट है, साउंड नहीं आ रही, तो इसका एक ही सलूशन है, अंदर से स्पीकर निकालिए और स्पीकर को चेक कीजिए। ये ऐसा स्पीकर आपको देखने को मिलेगा। स्पीकर ख़राब है तो रिप्लेस कर दीजिए, स्पीकर ख़राब ना हो तो फिर इसके लाइंस वगैरह चेक कीजिए। हमारे डिपार्टमेंट में किस्से में लाइंस वगैरह परफेक्ट है, फिर भी हमारा एयरपोर्ट्स वर्क नहीं कर रहा, आईसी ख़राब है, आईसी को रिप्लेस किया नहीं जा सकता। तो यही था कुछ। आई होप वीडियो आपको समझ में आई होगी। वीडियो समझ में आए तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।